إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونبثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى معزز حاضرین اور سامعین اور دینی ملی بھائیوں بزرگوں اور دوستو آج بہت عظیم دن ہے جمعہ کا بھی دن ہے اور عید کا بھی دن ہے خوشیوں کا دن ہے اسلام اللہ رب العالمین کا بھیجا ہوا دین ہے اور یہ دین افراد اور تفریض سے پاک ہے اس دین کے اندر ہر مہینے غیر مسلموں کی طریقے سے تہوار اور عید نہیں ہے کہ ایک مسلمان کی دولت فضول خرچی کی نظر ہو جائے اور اس کی کمائی ہوئی ساری دولت برباد ہو جائے نہ ہی اسلام نے لوگوں کو خوشیوں سے محروم رکھا ہے اس لیے اسلام کے اندر دو عیدیں ہیں ایک عید الفطر جو رمضان کے مہینے کی ختام پر شوال کی پہلی تاریخ کو بنائی جاتی ہے جس میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کیا جاتا ہے اللہ کی بڑائی بیان کی جاتی ہے اور اللہ رب العالمین کے لیے دو رکعت نماز ادا کی جاتی ہے دوسری عید عید الاضحیٰ ہے جو حج کے بعد شروع ہوتی ہے ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو پوری دنیا کے مسلمان عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرتے ہیں یہ بھی حج کے بعد یا حج کے اکثر اعمال کے بعد اس عید کو ادا کیا جاتا ہے اللہ رب العالمین نے جو ہمیں عیدیں دی ہیں ان عیدوں کے اندر بھی ہمیں گناہوں سے اور اس طریقے سے برے کاموں سے لہو لعب سے اور فضول خرچیوں سے اور دیگر ناجائز کاموں سے دور رہنا ہے ایسا نہیں ہے کہ عید خوشی کا دن ہے تو جو چاہیں ہم کر لیں ایسا نہیں ہے بڑا افسوس ہوتا ہے میرے بھائیوں کہ کچھ لوگ عید کو بندشوں سے نجات کا دن سمجھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک مہینہ بندش میں تھے جیسے عید کا چاند نظر آ گیا ساری بندشیں ختم ہو گئی ایک مہینہ ہم نے نماز پڑھ لیا اب بہت ہو گیا اب ہم نماز چھوڑ دیں گے ایک مہینے تک لوگوں نے داڑھیاں چھوڑ دی اور جیسے عید کا چاند نظر آ گیا سیلون میں جا کر کے بھیڑ لگ گئی میں فجر کی نماز پڑھانے کے لیے جا رہا تھا دیکھا کہ سیلون کے اندر اتنی بھیڑ اور نماز پڑھا کر کے آیا دیکھا سیلون کھلا ہوا ہے اور لوگ سیلون کے اندر نماز چھوڑ کر کے داڑھی اور بال کے منڈوانے میں لگے ہوئے ہیں میرے بھائیو کون سا خوشی کا دن ہے کہ انسان اللہ کے دین کو اللہ کی تعلیمات کو نبی کی تعلیمات کو چھوڑ کر کے اور اس طریقے سے بیکار چیز کے اندر اپنا پورا وقت برباد کر دے فجر کی نماز فرض ہے نماز اللہ رب العالمین نے فرض کر دیا ہے ہر مسلمان بندے پر نماز ہمارے نبی کی آخری وصیت دنیا سے آپ کوچ کر رہے ہیں دنیا سے آپ جا رہے ہیں آپ نے جن چیزوں کی وصیت کی انہیں میں سے نماز کی بھی وصیت کی انسان اپنے خوبصورتی کے لیے زیب و زینت کے لیے داڑھی مڈانے کے لیے بال کٹوانے کے لیے فرض جیسی نماز کو چھوڑ دیتا ہے ترک کر دیتا ہے میرے بھائیوں افسوس کے علاوہ اور کیا کہا جا سکتا ہے بہت افسوس کا مقام ہے بہت بڑا المیہ ہے ہمارے معاشرے کے اندر عید کی نماز لوگوں نے ادا کر لیا چاند نظر آ گیا چاند نظر آ جانے کے بعد ایک مہینے تک گانے سے فلموں سے لوگ دور تھے اب سمجھتے ہیں خلاص ایک مہینہ ہم نے اللہ رب العالمین کی بات کر لی اب ہمیں اور مزید بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے یا مزید انتظار نہیں کر سکتے انسان
आते ही ईद की नमाज़ पढ़ करके घर पर जाता है या ईद का चाँद नज़र आ जाता है, उसके बाद तमाम चीज़ें मेरे भाइयों शुरू कर देता है। लोग समझते हैं कि रमज़ान का महीना गुनाहों से दूर रहने का महीना है। मेरे भाई, कंसेप्ट गलत है, ये सोच गलत है। रमज़ान का महीना नहीं बल्कि हर महीना गुनाहों से दूरी का महीना है। किसी भी महीने के अंदर गुनाह करने के लिए एक लम्हे के लिए भी शरीयत ने इजाज़त नहीं दी गई है। रमज़ान के रोज़े किसे कहा जाते हैं? रोज़े का मतलब ये है कि जो चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके लिए हलाल की थी, वक्ती तौर पर इंसान उन चीज़ों से दूर रहता है। हराम चीज़ें जो हमेशा हराम हैं वो हमेशा हराम रहती हैं, उनका रमज़ान से गैर रमज़ान से कोई ताल्लुक नहीं रहता है। लिहाजा जो कंसेप्ट हमारे यहाँ पाया जाता है कि एक महीना हमने बड़ी पाबंदी कर ली और दुनियादारी से और दुनियावी चीज़ों से हमने दूरी अख्तियार कर लिया, लिहाजा अब हम और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते, मेरे भाइयों ये सोच सरासर बेबुनियाद है। अल्लाह का एहसान है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का करम है कि उसने हमें और आपको मुसलमान बनाया है। मुसलमान कहते ही हैं कि इंसान अपने आप को अल्लाह के सरेंडर कर दे, अल्लाह के हवाले कर दे, नबी के हवाले कर दे, कुरान और हदीस के हवाले कर दे। कुरान और हदीस में जो चीज़ आपके लिए हो इंसान उसको करे, और जो चीज़ ना हो इंसान उसे दूरी अख्तियार करे। लिहाजा मेरे भाइयों, ये जो कंसेप्ट हमारे यहाँ पाए जाते हैं, इन तमाम चीज़ों को हमें दूर करने की ज़रूरत है। लिहाजा ईद ये बंदिशों से निजात का दिन नहीं है बल्कि ये खुशी का दिन है, और एक मुसलमान खुशी के मौके पर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत करता है, अल्लाह की बंदगी करता है। इसलिए दोनों खुशियों के अंदर ईद की नमाज़ अदा की जाती है, अल्लाह की बड़ाई बयान की जाती है, क्योंकि सारी नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से हैं। अल्लाह ही ने हमको ये मौका इनात फरमाया है। अगर हम दुनिया से चले जाते, हमें ईद नहीं मिलती या रमज़ान का महीना नहीं मिलता। कितने ऐसे लोग हैं दुनिया के अंदर जिनकी आज रात वफात हो गई होगी, उन्हें ईद नहीं मिली मिलेगी और न रमज़ान का महीना उन्हें मिला होगा। लिहाजा अल्लाह ताला का करम है, उसी का एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें इतनी अजीम दिन अता फरमाया है। आज जुमा का भी दिन है मेरे भाइयों और ईद का भी दिन है, लिहाजा हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी का दिन है। हम अल्लाह ताला की खुशी के लिए ईद की नमाज़ अदा करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम बड़ाई बयान करते हैं। मेरे भाइयों, हम और आप जो रोज़ा रखते हैं उस रोज़े का मकसद है अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकवा, और तकवा इस बात का नाम नहीं है कि इंसान चंद दिनों तक नमाज़ पढ़ ले, चंद दिनों तक दीन पर अमल कर ले और उसके बाद दीन से दूर हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें मरते दम तक इस्लाम पर कायम रहने का हुक्म दिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही, ऐ ईमान वालों, जैसा अल्लाह ताला से डरने का हक़ है उस तरीके से डरो। वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, और जब तुम्हारी वफात हो, तुम्हें मौत आए तो इस्लाम की हालत के अंदर आए, इस्लाम पर तुम्हारी वफात हो। लिहाजा हमें मरते दम तक इस्लाम पर कायम और साबित कदमी अख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। ये नहीं कि हमने चंद दिन इबादत कर लिया तो हम ये समझ लें कि हम इबादत से पाक हो गए, नऊज़ बिल्लाह, ऐसी बात नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हुक्म देता पे नबी को, वाबुद रब्बका हत्ता यातिकल यकीन, जब तक आपको यकीन ना आ जाए, जब तक आपकी वफात ना हो जाए, जब तक आपकी मौत ना आ जाए, उस वक्त तक अपने रब की इबादत कीजिए। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौत को यकीन से ताबीर किया है, क्योंकि यकीन ये मौत ऐसी चीज़ है, इंसान हर इंसान इसका मुशाहदा करता है, हर ज़ीरू इसका मुशाहदा करता है, हर इंसान इसको देखता है, चाहे मुसलमान हो या काफिर हो, सब देखते हैं कि सब एक दिन मर जाते हैं, किसी के लिए हमेशा की नहीं नहीं है। इसी अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ मौत को यकीन से ताबीर किया, वाबुद रब्बका हत्ता यातिकल यकीन, जब तक इंसान को मौत ना आ जाए उस वक्त तक इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत पर कायम रहना है। हमारी मिसाल उस औरत के मायने ना हो जो औरत अपने कपड़े बुनती है, धागे बुनती है, उसके बाद उसको उधेड़ देती है। वला तकूनु कल्लती नक़्ज़त ग़ज़लहा मिन बाद क़ुव्वति नक़ासा, अल्लाह फरमाते उस औरत के मायने ना हो जाओ जिस औरत ने ताने बुन लिए और धागा वगैरह सब बुन करके तैयार कर दिया, लेकिन उसने बाद में क्या किया, सारे बकिए उधेड़ दिए, सारे धागे उधेड़ दिए। तुम ऐसा ना बनो, तुमने एक महीने इबादत की, अल्लाह की बात पर कायम रहो, और इंसान अगर अल्लाह ताला की बात पर कायम रहता है, इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला उसकी बात को कबूल फरमाता है। इबादत की कबूलियत की बहुत सारी पहचान हैं, उसकी बहुत सारी अलामतें हैं, उन्हीं में से एक अलामत ये भी है कि अगर एक बंदे मोमिन को, एक शख्स को नेकी और तकवा और दीनदारी और इबादत करने की तौफीक मिलती रहती है, इस बात की दलील होती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी इबादत को कबूल कर रहा होता है। और अगर उसने कुछ दिन इबादत किया उसके बाद इबादतों को छोड़ दिया, इसका मतलब ये हुआ
कि अब वो अल्लाह ताला की तरफ से उसे ढील मिल रही है, अल्लाह ताला की तरफ से उसकी हिफाजत नहीं हो रही है, अल्लाह ताला की तरफ से उसे तौफीक नहीं मिल रही है। लिहाजा इंसान हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत पर कायम रहे। इबादत मेरे भाइयों चंद महीने या चंद दिनों करने का नाम नहीं है, अल्लाह ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। उमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमारी और आपकी तख्लीक ही, पूरी कायनात की तख्लीक अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने इबादत के लिए की है। और इबादत के अंदर मेरे भाइयों सबसे अहम तरीन इबादत अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाना, अल्लाह की वहदानियत के इकरार करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क ना करना, ये सबसे अजीम तरीन इबादत है। इस इबादत के बाद ही हमारी सारी बातें कबूल की जाएंगी। हम नमाज पढ़ते हैं, हम ज़कात देते हैं, हम रोज़ा रखते हैं, जिंदा और दीगर आमाल करते हैं, दीगर इबादत करते हैं, मेरे भाई याद रखिए मेरी इस बात को, हमारी सारी बातों की कबूलियत का दार मदार इंसान की तौहीद पर है कि इंसान कितना तौहीद पर कायम है, इंसान कितना शिर्क से दूर रहता है। अगर इंसान अल्लाह ताला के साथ शिर्क करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका ईमान भी है, आखिरत पर भी ईमान है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी किसी विवाद को कबूल नहीं करेगा, अल्लाह उसके सारे आमाल को बर्बाद कर देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह काहफ के अंदर फरमाया हल रब्बुकुम बिल अक्सरीना आमाला, क्या मैं तुम्हें बताऊँ खसारे वाले कौन लोग हैं जिनके पास अमल बहुत ज़्यादा है लेकिन उनके आमाल को अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा। क्यों? एक तो इखलास नहीं है, साथ ही साथ उनके यहाँ तौहीद नहीं पाई जाती, अल्लाह ताला के साथ शिर्क करते हैं, लिहाजा अल्लाह रब्बुल आमीन उनके इन आमाल को क़यामत के दिन जर्रे की शक्ल मुड़ा देगा। जर्रा ये रोज़न को कहा जाता है, जब धूप होती है और खिड़कियों के अंदर जो छोटे छोटे जर्रात नज़र आते हैं मेरे भाइयों उसको हवा कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल आमीन फरमाया हवा मंसूरा, अल्लाह उनके सारे आमाल को बना उसे हवा मुड़ा देगा। वो जर्रा जो नज़र आता है इतना हल्का होता है मेरे भाइयों को, सिर्फ उड़ता रहता है, इतना वज़नी नहीं होता कि ज़मीन के अंदर गिर जाए, अल्लाह ताला इसे इंसान के सारे अमाल को बर्बाद कर देगा। लिहाजा सबसे अहम तरीन चीज़ की जो वसीयत मैं अपने लिए करता हूँ, आप लोगों के लिए करना चाहता हूँ कि हम अल्लाह की तौहीद पर कायम रहें, अल्लाह ताला के साथ शिर्क ना करें, क्योंकि शिर्क करने से अल्लाह ताला सारे अमाल को बर्बाद कर देता है। अल्लाह रब्बुल आमीन अंबिया का जिक्र किया, 25 नबियों का जिक्र किया और फिर फरमाया वलो अशरकु लहबता अन्हुम मा कानू यअमलून, अगर ये शिर्क कर लें अल्लाह इनके सारे अमाल को बर्बाद कर देगा। नबी शिर्क नहीं कर सकता, अल्लाह ने नबी के जरिए हमें पैगाम दिया है, हमें तालीम दी है, ऐ लोगों सुन लो नबी का हाल ये है, अंबिया का हाल ये है, अगर वो शिर्क कर लें अल्लाह उनके सारे अमाल को बर्बाद कर देगा, हमारा और आपका हाल क्या होगा। अल्लाह रब्बुल आमीन ने अपने नबी और खलील जनाब अरबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वही करते हुए फरमाया वलकदु इलैका वल्लज़ीना मिन क़ब्लिका लैन अशरकत लयहबतन अमलुक वलतकूनन मिनल ख़ासिरीन, हमने आपकी तरफ वही की है, आपसे पहले तमाम अंबिया की तरफ वही की थी कि अगर तुमने शिर्क किया अल्लाह तुम्हारे सारे अमाल को बर्बाद कर देगा और अल्लाह और तुम खसारा पाने वालों में से हो जाओगे। सबसे बड़ा खसारा इंसान का जहन्नम के अंदर जाना है। दुनिया का खसारा फुर हो सकता है, माल नहीं है मेरे भाइयों कोई ऐब की बात नहीं है, अगर आपके पास तौहीद है, आपके पास दीन की दौलत है, इताअत है अल्लाह के उसके रसूल की और दीन पर इस्तकामत है, तकवा है, दुनिया की सबसे अजीम तरीन दौलत आपके पास है, सबसे अजीम नेमत आपके पास है, सबसे मालदार आप हैं, सबसे मालदार इंसान वो है जिसके पास अल्लाह पर ईमान है, नबी पर ईमान है, तौहीद है, आखिरत पर ईमान है, अल्लाह की बात करने वाला, अल्लाह ताला के साथ शिर्क ना करने वाला, उससे मालदार इंसान कोई नहीं हो सकता, क्योंकि दुनिया की सारी मालदारी खत्म हो जाएगी, सारा मनसब खत्म हो जाएगा, सारी चीज़ें खत्म हो जाएगी, लेकिन यह ऐसी चीज़ है जो आपको जन्नत के अंदर लेकर के जाएगी। लिहाजा कामयाब इंसान वही है, सबसे कामयाब इंसान जिसे जन्नत मिल जाए, कद कद अफराल मोमिनून, मोमिन कामयाब हो गए, जिन्हें जो भी नमाजों के अंदर खुशू और खुशबू अपनाते हैं। अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह फरमाते हैं कि जहाँ भी कुरान के अंदर कामयाबी की बात कही गई है इससे मुराद जन्नत का हुसूल है, क्योंकि इससे बड़ी कोई कामयाबी नहीं हो सकती। लिहाजा अगर जन्नत चाहिए अल्लाह की तौहीद पर कायम रहें, तकवा अख्तियार करें, हर जो शिर्क से महफूज रहें, दूरी अख्तियार करें, तभी इंसान को जा करके मेरे भाइयों अल्लाह रब्बुल आलमीन की बनाई हुई जन्नत मिल सकती है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम इसके ऊपर कायम रहें, अल्लाह की बात करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन के हमारे ऊपर बेशुमार नेमतें हैं, सबसे अधिक नेमत दीन इस्लाम की है, हमें एक नेमत का शुक्र भी पूरी ज़िंदगी अदा नहीं कर सकते, इतनी सारी नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन हम और आपको दे रखी हैं। एक इंसान के जिस्म में, एक इंसान के वजूद में अल्लाह की इतनी नेमतें होती हैं कि इंसान गिन नहीं सकता। लोगों ने बयान किया है कि इंसान जो खाना खाता है उस खाने को पैदा करने से लेकर के खाना खाने तक
उसके अंदर 360 नेमतें होती हैं। कितनी सारी नेमतें हमारे पास मौजूद है मेरे भाइयों, अकल की नेमत, दिमाग की नेमत, देखने की नेमत, सोचने की नेमत, चलने फिरने की नेमत और मनसब की नेमत, औलाद और बीवी, ये सारी नेमतें हैं। और इन तमाम नेमतों में इन दीन इंदल्लाह इस्लाम सबसे अजीम नेमत मेरे भाइयों दीन इस्लाम की नेमत है। लिहाजा अल्लाह के फजल से हम मुसलमान हैं, अल्लाह का हम शुक्र अदा करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी का मेरे भाइयों शिर्क ना करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें औलाद दी है, हमारे पास बीवियाँ हैं, हमारी औलादें हैं मेरे भाइयों, उन औलाद की दीनी तरबियत करना ये हमारा फरीजा है, ये बच्चों का हक है हमारे ऊपर कि अपने बच्चों की हम दीनी तरबियत करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया है या अय्युहल लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों अपने आप को अपने अहलो याल को जहन्नम से बचाओ। कैसे जहन्नम से बचाएंगे? दीन की तरबियत दे करके, उन्हें दीन की तरबियत दे करके, दीन पर कायम रख करके। इसलिए माँ नबी ने फरमाया बच्चा 7 साल का हो जाए नमाज पढ़ने का हुक्म दो, 10 साल का हो जाए नमाज ना पढ़े उसे मारो। अल्लाह के रसूल की हदीस है कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसून, रही थे ही तुम में से हर आदमी राई है, हर आदमी निगहबान है, हर आदमी से उसकी राय के बारे में सवाल किया जाएगा। हमारी जिम्मेदारी सिर्फ ये नहीं है कि हम सऊदी अरब के अंदर आ गए, किसी कंपनी से जुड़ गए, पैसा कमा करके अपने घर भेज देते हैं और बच्चों की फिक्र नहीं, बीवी की फिक्र नहीं, बीवी बेपर्दा घूमती है, बच्चे कहाँ कहाँ जाते हैं, कौन सा इल्म हासिल करते हैं, क्या खुराफात करते हैं, क्या शिर्क करते हैं, और हमारी दौलत कहाँ खर्च होती है, इसके बारे में अगर आप पूछताछ नहीं करते आपसे क़यामत के दिन पूछा जाएगा। हर आदमी जिम्मेदार है, हर आदमी राई है, हर आदमी से सवाल किया जाएगा कि हमने आपको दौलत दिया, औलाद दी, तुमने उनकी तरबियत की कि नहीं की। लिहाजा मेरे भाइयों हम सिर्फ ये ना सोचे कि हमने अपने घर पर पैसा भेज दिया हमारी जिम्मेदारी अदा हो गई, नहीं, आपकी जिम्मेदारी अदा नहीं होगी। आपकी जिम्मेदारी उस वक्त अदा होगी जब आप अपने बच्चों को दीन पर कायम रखने के लिए कोशिश करोगे, उन्हें दीन की तालीम दोगे, वसीयत करते रहोगे। आपका पैसा कहाँ खर्च होता है? कहीं जाकर के बिदात और खराफात में, शिर्क में जाकर के आपका पैसा तो नहीं खर्च होता है। आपको देखना है ये सिर्फ पैसा भेज देने से हमारी और आपकी जिम्मेदारी अदा नहीं हो जाएगी। क़यामत के दिन इसके बारे हमसे सवाल किया जाएगा। हमारे भी फरमाते हैं वो सबसे गुनहगार इंसान है जिस इंसान को अल्लाह ने रियायत अदा किया और उनकी खयानत की और उनका हक अदा नहीं किया। लिहाजा ये औलाद हमारी गर्दनों में अल्लाह ताला की अमानत है, ये अल्लाह ताला इन अमानतों के बारे में हमसे क़यामत के दिन सवाल करेगा। हमने तुम्हें औलाद दी थी, तुमने उनकी कहाँ तक तरबियत की, तुमने कहाँ तक उनका ख्याल रखा। इसलिए मेरे भाइयों अगर आज हम बच्चों का ये बात याद रख लीजिए कि बच्चों का हक हमारे ऊपर पहले होता बाप के ऊपर और बाप का हक बच्चों पर बाद में आयद होता है, इस बात को हम ध्यान में बैठा ले कि एक बच्चे का हक, औलाद का हक माँ बाप के ऊपर पहले आयद होता है, बल्कि शादी से पहले आयद होता है। इसलिए शादी से पहले नेक और दीनदार खातून की तलाश करने का हुक्म दिया गया, नेक और दीनदार शौहर तलाश करने का हुक्म दिया गया। लिहाजा बच्चे पैदा होने से पहले बच्चों का हक हमारी गर्दनों में अल्लाह ने डाल दिया है, लेकिन बच्चों पर हमारा हक कब होगा? जब बच्चे बड़े होंगे, कमाने के काबिल होंगे, तब हमारा हक बच्चों पर होगा, लेकिन बच्चों का हक हमारे ऊपर पहले है। इसीलिए उलमा ने बयान किया है कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन बाप से पहले सवाल करेगा, बच्चों से बाद में सवाल किया जाएगा, क्योंकि बच्चों का हक माँ बाप के ऊपर पहले आयद होता है। लिहाजा उनका हक अदा करें मेरे भाइयों, सिर्फ पैसा भेज देने से उनका हक अदा नहीं हो जाएगा। हमें ख्याल रखना है कि निगरानी करना है, अपने आप को भी जहन्नम से बचाना है, उनको भी जहन्नम से बचाना है। अल्लाह ने आपको माल दिया है, आपके जो खानदान के लोग हैं, रिश्तेदार हैं, उनके साथ सिला रहमी कीजिए, उनका भी हक अदा कीजिए। अल्लाह के सुर हदीस है अगर कोई आदमी अपने रिश्तेदार पर माल खर्च करता है अल्लाह ताला उसको दोहरा अजर देता है, एक सिला रहमी का और एक दूसरे सदका करने का। दूर के लोगों पर खर्च करते हैं आपको सिर्फ सदके का अजर मिलेगा, लेकिन अपने लोगों पर खर्च करेंगे अल्लाह ताला आपको दो अजर देगा, एक सिला रहमी का देगा और एक साथ ही साथ सदका का देगा। लिहाजा हमारे माल में हमारे खानदान के लोगों का, हमारे रिश्तेदारों का हमारे माल के ऊपर हक है, ये अगर उनका हक अदा करते कोई एहसान नहीं करते। अगर हमने किसी की मदद कर दिया हम समझते हैं कि हमने एहसान कर दिया, छुट्टी जाते हैं उसने हमारी दावत नहीं, हम नाराज हो गए, हमने उसकी मदद की थी, शादी मदद की थी, अकीके मदद किया था, बच्चा बीमार था हमने पैसा भेज दिया था, मैं 2 साल के बाद 1.5 साल के बाद आया उसने हमारी दावत नहीं ली, बेटी की शादी कर लिया उसने, भाई की शादी कर लिया उसने, मुझे पूछा नहीं, हम नाराज हो गए। मेरे भाइयों उसका हक है आपके माल के अंदर और हुकूकुल इबाद है ये, अगर आप हम नहीं अदा करेंगे अल्लाह ताला क्या जवाबदेह होंगे। हम एहसान नहीं करते उनके ऊपर, हम तो अल्लाह ताला का हक दिया हुआ अदा करते, अल्लाह का माल है। वो आतो आताकुम, अल्लाह ने आपको जो माल दिया उस माल को लोगों को दो, आप उनका हक अदा करते हैं, आप उन पर कोई एहसान नहीं करते। इसी इस पर नाराज ना हो जाइए। अल्लाह के रसूल के ज़माने में सहाबे कराम अल्लाह के रसूल से कितना प्यार मोहब्बत करते थे, शादियाँ करते लेते थे, नबी को खबर तक नहीं होती थी, नबी को मालूम नहीं होता था। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु मुबशर बिल जन्ना है,
दस सहाबा जिनको मैं नबी ने एक मजलिस में बैठ करके जन्नत की बशारत दी, उनमें अब्दुलरहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु बड़े मालदार थे। मक्का से हिजरत करके मदीना पहुँचते हैं, उन्होंने तिजारत शुरू किया, घी की तिजारत शुरू किया, अल्लाह ने खूब बरकत दी, शादी कर लिया। उनके कपड़े के अंदर आपने मेहंदी का निशान देखा, कहा ये क्या है? कहा कि मैंने शादी कर लिया। नबी को पता नहीं है, नबी को मालूम नहीं कि शादी कर लिया। कितना मोहब्बत करते थे नबी से, मदीना कितना बड़ा था नबी के ज़माने में, छोटा सा था, बहुत बड़ा नहीं था। हमारे यहाँ शादी में जब तक पूरे ख़ानदान अमेरिका, सऊदी अरब, पाकिस्तान, हिंदुस्तान और इस तरीके से लंदन, जहाँ जहाँ हमारे रिश्तेदार हैं, जब तक सारे इकट्ठा नहीं हो जाएंगे, उस वक्त हम किसी की शादी नहीं करेंगे। ये सूरत हाल है। इसलिए फजूल खर्चियाँ होती हैं, नाजायज़ माल खर्च होता है। आज हमारे यहाँ शादियों पर अगर कंट्रोल कर लिया जाए, कितना अफरा तफरी, कितनी फजूल खर्ची मेरे भाइयों, उससे हमारे मुल्कों के अंदर कई मदरसे, कई यूनिवर्सिटियाँ, कई अस्पताल और कई जो है मसाजिद कायम हो सकती हैं। इतनी फजूल खर्चियाँ होती हैं, 50-50 किस्म की वैरायटी खाने की रहती है, 30-30 किस्म की वैरायटी रहती है। ये मुसलमान का आज ये फजूल खर्ची है, नऊज़ बिल्लाह मिन्ज़ालिक। इतनी फजूल खर्चियाँ शादी ब्याह के अंदर की जाती हैं। और जब ज़कातुल फ़ित्र की और कुर्बानी की बात आती है तो लोग कहते हैं कि कुर्बानी करने की ज़रूरत क्या है, एक मिस्कीन को पैसे चाहिए, लिहाजा कुर्बानी मत किया जाए और उस कुर्बानी के पैसा गरीबों को दे दिया जाए। अपनी फजूल खर्चियों पर हम कंट्रोल नहीं करते, शादी ब्याह पर कंट्रोल नहीं करना चाहते। आलीशान महल है, कई कई शहरों में महल है, कई कई मुल्कों के अंदर जायदादें हैं, उस पर कंट्रोल नहीं करना चाहते। लेकिन अल्लाह के दिए हुए निज़ाम में, अल्लाह के दी हुई नबी की सुन्नत पर अमल करने में हम इस तरह के छोजे छोड़ते हैं कि आज गरीबों को गोश्त की ज़रूरत नहीं है, गरीबों को जो है पैसे की ज़रूरत है। कुर्बानी शियार है मेरे भाइयों, कुर्बानी अगर इंसान ताकत रखता है और कुर्बानी नहीं करेगा, 10 लाख भी खर्च कर देगा तो कुर्बानी का सवाब उसे नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा उसको। ये शियार है, ये पहचान है हमारी कुर्बानी करना। अलग़ल कहने का मकसद ये है कि मेरे भाइयों, हम फजूल खर्चियों पर कंट्रोल करें। ये सारी फजूल खर्चे हराम हैं, इन्हें मुबज़िरीन कान इख्वाना शयातीन, फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई होते हैं। लिहाजा जो माल अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दिया है, इस माल के अंदर हम क्या करें, हम गुबरा गुरबा और जो फ़क्र मसाकिन हैं उनका हक अदा करें, सिला रहमी करें। अल्लाह ताला जब माल दे सकता है तो हमसे माल को ले भी सकता है। कितने मालदार थे, गरीब हो गए, हम अपनी आँखों देखते हैं कितने गरीब थे, मालदार हो गए। लिहाजा कभी गुरूर नहीं करना, कभी फ़ख्र नहीं करना, ये दी हुई अल्लाह ताला की नेमत है। लिहाजा अल्लाह ने जो हुक्म दिया है उसके मुताबिक अगर अमल करेंगे, वो माल आपके लिए नेमत होगा, अल्लाह का फजल होगा, वरना वही माल मेरे भाइयों क़यामत के दिन हमारे उबाले जान होगा। माल के बारे में दो सवाल होगा, माल आपने कहाँ से कमाया, कैसे कमाया और कहाँ पर खर्च किया है। हलाल तरीके से कमाना भी है और हलाल जगहों पर हमें माल को खर्च भी करना है। लिहाजा मेरे भाइयों, ये ईद का मौका है, खुशी का मौका है। इस खुशी के मौके पर हम इन लोगों को, हमारे जो रिश्तेदार हैं, फ़करा और मसाकिन हैं, उनका हम भी हक अदा करें, उनका भी ख्याल रखें और उन पर कोई एहसान न जताएँ। एहसान जतलाने से आपका सदका बर्बाद हो जाता है। या लज़ीनामनु ला तुबतलु सदक़ात को बिल बनने वलदा, ईमान वालों पर सदक़ात को एहसान जितला करके बर्बाद ना करो। एहसान जितला दिया आपने, आपकी दी हुई सारी, आपने जो कुछ भी दिया सब कुछ मलिया मेट हो गया, सब कुछ ख़त्म हो गया, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए कभी किसी पर एहसान ना करें। जो भी दे अल्लाह के लिए आप देते, अल्लाह के लिए देते, अल्लाह आपका कुछ सवाब देने वाला है, अल्लाह आपको जर देने वाला है। लोगों से कुछ उम्मीद मत रखें कि लोग आपका शुक्रिया अदा करेंगे, लोग आपकी दावतें करेंगे, लोग आपकी आवभगत करेंगे, लोग आपको सर में बिठाएंगे, ये सब उनसे तवक्को मत रखिए। अल्लाह के लिए दिए दीजिए, अल्लाह रब्बुल आमीन हमें अपनी तरफ से अजर देने वाला है। ये खुशी का मौका है मेरे भाइयों, ईद का दिन है और ईद के दिन ईद की नमाज़ पढ़ना हर बंदे पर फ़र्ज होता है। इसीलिए अगर ईद जुमा के दिन पड़ जाए तो जुमा की नमाज़ आम लोगों से साबित हो जाती है, या उनको अख्तियार होता है, या तो जुमा की नमाज़ पढ़ें, या तो ईद की नमाज़ पढ़ें, या तो दोहर की नमाज़ पढ़ें। यह भी एक दलील है कि ईद की नमाज़ हर बंदे मोमिन फ़र्ज है, क्योंकि जुमा जैसी नमाज एक बंदे मोमिन से उसका हुक्म साबित हो जाता है, या उसको अख्तियार दिया जाता है, या तो जुमा की नमाज़ पढ़े या तो दोहर की नमाज़ पढ़ लें। तो आज जुमा का भी दिन है और ईद का भी दिन है, लेकिन आपके इस कैंप के अंदर इंशाल्लाह जुमा की नमाज़ कायम की जाएगी। लिहाजा जुमा नमाज़ पढ़ना चाहते हैं वो जुमा नमाज़ पढ़ेंगे, और जो दोहर पढ़ना चाहते हैं वो दोहर भी पढ़ सकते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बाकायदा इस चीज़ का जो है अख्तियार दिया है। रमज़ान मेरे भाइयों, या ईद हमें जहाँ तौहीद की तालीम देती है, वहीं हमें सुन्नतों से और सुन्नतों की भी तालीम देती है। हम तकबीर बुलंद करते थे, तकबीर में हम इस बात का इकरार करते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई बड़ा नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ही हमारा माबूद हकीकी है। हमने नमाज़ पढ़ी, नमाज में हमने पहली रकात के अंदर 7 मरतबा तकबीर कही, दूसरी रकात के अंदर 5 मरतबा तकबीरें कही। ये नबी की सुन्नत है मेरे भाइयों, नबी की और भी सुन्नतें हैं, उन सुन्नतों को हमें अमल करने की ज़रूरत है। उन्हीं सुन्नतों में सुन्नत यह है कि रमज़ान के बाद जो शव्वाल के 6 रोज़े रखता है, अल्लाह हर महीने उसको पूरे साल का अजर देता है।
हमारे नबी की हदीस है, रमज़ान ख़त्म हो गया, ये बातें ख़त्म नहीं हो गई। रमज़ान ख़त्म हो गया, रमज़ान का बनाने वाला मौजूद है, क़यामत तक बाकी रहेगा। रमज़ान का महीना ख़त्म हो गया, अमाल ख़त्म नहीं हो गए, ये ना सोचे हम रमज़ान हमने ख़त्म कर दिया, ख़त्म हो गया सब कुछ, नहीं। सारी ये बातें आज हमारे लिए भी मसरून हैं, रोज़ा मसरून है रमज़ान के बाद, और शव्वाल के रोज़ा रखने पर इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरे साल का अजर देता है। हर पीर जुमरात का रोज़ा है, कुरान की तलावत है, उमरा करना है, ज़कात खैरात करना है, तमाम चीज़ें बाकी हैं, कोई चीज़ ख़त्म नहीं होती है। बस सिर्फ ये है कि रमज़ान के महीने में हमें अजर और सवाब ज़्यादा मिल जाता है, अल्लाह ज़्यादा अजर देता है, वरना नेकियों का दरवाज़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशा खोल रखा है, क़यामत तक खोल रखा है, कभी नेकी का दरवाज़ा बंद नहीं होगा। लिहाजा मेरे भाइयों, हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें नेकियों पर कायम रखे, अल्लाह हमें इबादात पर कायम रखे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौहीद पर, सुन्नत पर कायम रखे, शिर्क और बिदअत से अल्लाह महफूज रखे, दीन पर अल्लाह रब्बुल आलमीन को इस्तिकामत फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें रमज़ान के महीने में टूटी फूटी जो भी बातें की हैं अल्लाह ताला उसको कबूल फरमा ले। अल्लाह ताला हमारी गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद कर दे, हमारे वालदैन की गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद कर दे। अल्लाह ताला हम में जिनके वालदैन वफात पा चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी कब्र को जन्नत का बाग बना दे, अल्लाह ताला उनकी कब्रों में जन्नतों की खिड़कियाँ जन्नत की खिड़कियाँ खोल दे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें जन्नत की हवाएं नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो जिंदा हैं अल्लाह उनकी उम्र बरकत दे, उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो सही रास्ते से भटके हुए हैं उनको राह रास्त पर आने की तौफीक अता फरमा। जो बेरोजगार हैं अल्लाह ताला उनको हलाल रिज़्क़ अता फरमा। जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला उन्हें नेक औलाद अता फरमा। जो गैर शादी शुदा हैं अल्लाह ताला उनकी नेक और साले बीवी उन्हें अता फरमा। अल्लाह जो बीमार हैं उन बीमारों को अल्लाह ताला तो शिफा अता फरमा। अल्लाह ताला उनको सेहत दे दे, तंदुरुस्ती अता कर दे। अल्लाह ताला तुम्हें अपने दीन पर कायम रख, दीन पर इस्तिकामत अता फरमा, और अपने नबी की सुन्नत पर कायम रख। और जब हमारी वफात हो हमारी ज़ुबान से कलमे तौहीद जारी हो, और वफात के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कब्र के अज़ाब से जहन्नम के अज़ाब से महफूज रखे, और जन्नतुल फिरदौस के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इकट्ठा फरमाए। आमीन। बारकल्लाहु लि वलकुम फिल कुरआन अज़ीम वनफ़ानी वियाकुम बिल आयातिल हकीम इन्नहु तआला जवादुल करीम वलकुम मर्रूफ़ीन मर्रूफ़ुर रहीम वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद वअला आलिही वअसहाबिही अजमईन वअस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।